wrong building? أشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا سورة النساء آيات 141 اور اسی مضمون کی ایک دوسری آیت بھی ہے جو سورہ الانعام سے لی گئی ہے، وہ بھی میں اسی تعلق میں پڑھ کے سناتا ہوں. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَا الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ
وَمَعَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَلَكِنْ ذِكْرَى لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. ان آیات کا جو سادہ ترجمہ ہے اس ترجمے سے مجھے ایک اختلاف ہے جس کا پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں, اور اس اختلاف کی بنا کیا ہے, لغت عربی کے لحاظ سے جو قرآن کریم کے علماء نے بیان کی ہے اور بہت سی احادیث نبوی اور بعض اقتباسات جو حضرت مسیح شام کی آپ کو پڑھ کے سناؤں گا, ان سے ثابت ہوتا ہے کہ عام مروجہ ترجمہ درست نہیں ہے. مروجہ ترجمہ یہ ہے کہ یعنی اس کا وہ حصہ جو درست نہیں ہے میرے نزدیک, میں آپ کو بعد میں سمجھاؤں گا. قد نزل علیکم فی الکتاب ان اذا سمعتم آیات اللہ, قرآن کریم میں الکتاب یعنی قرآن کریم میں بہت تاکید کے ساتھ یہ بات بیان ہوئی ہے, قد نزل بہت تاکید کے ساتھ یہ بات بیان ہو چکی ہے, ان اذا سمعتم آیات اللہ یکفر بها, کہ جب تم اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار سنو, یعنی بعض گروہ ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرتے ہیں, وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا, اور ان آیات سے تمسخر کرتے ہیں, ان سے تمسخر کیا جاتا ہے بعض گروہوں کی طرف سے, فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, تو ہرگز ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا. اب اگلا حصہ ہے جو اختلافی معنی رکھ رہا ہے, حتیٰ یخودو فی حدیث غیرہ, یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں محو ہو جائیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایسے لوگ ہیں جن کا گروہ ہے کوئی, اس میں صاف واضح ہے کہ ایک گروہ ہے جو انتہائی بدبخت ہے, اور اللہ تعالیٰ کے آیات جس میں خدا تعالیٰ کے برگزیدہ رسول اور برگزیدہ بندے بھی شامل ہیں, ان پر مذاق اڑانا انہوں نے پیشہ بنا رکھا ہے, ایسے لوگ جو ہیں کیا کوئی پسند کرے گا کہ بار بار جا کے دیکھے, اس مجلس میں جانے کی ضرورت کیا ہے, جہاں سے ایک دفعہ اپنا دل اور سب کچھ اٹھا لیا, کیا کوئی انسان تصور کر سکتا ہے کہ ان بدبختوں کی مجلس میں بار بار جا کے دیکھے کہ اب کچھ اور بات تو نہیں کر رہا ہے, اگر اور بات کر رہے ہیں تو وہاں بیٹھ جائے. یہ جو منظر ہے یہ اس آیت کے عام سادہ ترجمے سے ابھرتا ہے, کیونکہ حتیٰ یخودو فی حدیث غیرے میں حتیٰ کا معنی یہ لیا گیا ہے کہ یہاں تک کہ وہ دوسری بات شروع کر دیں, تو جب بیٹھ کے آدمی اٹھ ہی جائے گا تو اس کو کیا پتہ چلے گا. جو میں مضمون بیان کرنا چاہتا ہوں وہاں حتیٰ کا معنی ایون کے معنوں میں ہے, خواہ ایسے بدبخت لوگ دوسری باتیں بھی کریں تب بھی ہرگز ان کی مجلس میں نہیں جانا, اگر ایسا کرو گے تو تم ان جیسے ہو جاؤ گے. اس معنی کو عموماً اس لیے اختیار نہیں کیا جاتا کہ یہ معنی شاذ کے طور پر حتیٰ میں استعمال ہوتا ہے, اور اہل لغت جیسے حضرت امام راغب ہیں انہوں نے بڑی وضاحت سے اس کا محاورہ اہل عرب کے بیان کے مطابق بیان فرمایا ہے. وہ لکھتے ہیں حتیٰ کی مثال عقل تو سمکتا حتیٰ راسہا, میں نے مچھلی کھا لی یہاں تک کہ سر بھی کھا لیا, ایون ہر ہیڈ, یہ معنی ہے یہاں تک کہ مچھلی پوری کھائی یہاں تک کہ سر بھی نہیں چھوڑا. بس اگر یہ لوگ دوسری بات میں بھی مبتلا ہو جائیں, گفتگو میں بھی مصروف ہو جائیں, تب بھی ان کے قریب نہیں جانا, کیونکہ یہ بدبختوں کا گروہ ہے, کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ ایسے گروہ میں جا کے بیٹھے اور موقعوں کی تلاش میں رہے کہ کب یہ کوئی اور بات کریں تو مجھے یہاں بیٹھنا نصیب ہو جائے.
नामुमकिन है कि कोई शख्स जो दीन की गैरत रखता हो इस गुरोह की तरफ जाने का तसव्वुर भी करे। इन्नकुम इज़म मिस्लुहुम, ये है आखिर पे इंजार कि इनकी मजलिस में खा तुम आम हालात में जाओ खा दूसरी बातों में जाओ, जब भी जाओगे अगर यहाँ जाके बैठना तुमने सेवा बनाया तो उन जैसे हो जाओगे, फिर तुम में और इनमें कोई फ़र्क नहीं रहेगा। और यहाँ बहुत दिलचस्प इस आयत का इख्तिताम है कि वो लोग जो मुनाफ़क़त करते हैं और बज़ाहिर ये कहते हैं कि जब हम गए थे तो ऐसी बातें नहीं कर रहे थे, वो भी और काफिर जो खुलूखली बेहयाई की बातें करते हैं, फरमाया इन्नल्लाह जामिउल मुनाफिकीन वल काफिरीन फी जहन्नम जमीया, ऐसे लोग जो खुलम खुला खुदा के दीन का तमस्कर उड़ाते हैं वो काफिर हैं, और ऐसे लोग जो उनके साथ मेल जोल रखते हैं और अपने आप को बज़ाहिर दीनदारों में शुमार करते हैं, दीन वाले लोगों में शुमार करते हैं, तो मैं सारे इकट्ठे जहन्नम में फेंक दिए जाएंगे। दूसरी आयत में भी यही मज़मून है जो मैंने बयान किया है, वाइज़ा रायत लज़ीना यखूदून फ़ी आयातना फ़ारिद अन्हुम, और जब तू देखते है ऐसे लोगों को जो हमारी आयात के मुतलिक बेहुदा कलाम करते हैं, फ़ारिद अन्हुम साफ मतलब है कि उनके पास जाके बैठने का सवाल ही नहीं पैदा होता, आरिद अन्हुम उनसे मुंह फेर ले, उनसे पीठ फेर ले, उनकी मजलिस में जा भी ना, हत्ता यखूदू फ़ी हदीस वगैरह, यहाँ तक कि वो कोई और कलाम बिखरें तब भी उनकी मजलिस में जाना। वह इम्मा यूनसेन्नक शैतानों, अगर भूल के एक दफ़ा ऐसा वाक़या हो चुका हो, शैतान ने तुम्हें उनकी मजलिस में पहुँचाया हो, वहाँ ऐसी बेहुदा बातें हो रही हों, तो वो एक ही दफ़ा हो बस, उसके बाद फिर उसका याद आना हो। फ़ला तख़ुद बाद ज़िक्रा माल कौम ज़ालिमीन, माल कौम ज़ालिमीन, तो ये ज़िक्रा जो आ चुकी है ये नसीहत, इसके बाद फिर कभी आइंदा उन लोगों के पास नहीं जाना। अगर एक दफ़ा भी हादसतन ला इल्मी में तुम चले गए और वहाँ ये बेहुदा बातें हो रही थी तो उठ खड़े हो, और ये पहला वाक़या शैतान के बुलाने के नतीजे में हुआ है, उसने तुम्हें इल्म नहीं, तुम्हारे इल्म का ना होना गोया शैतान की तरफ मंसूब हुआ है, लेकिन जब ये खुली खुली नसीहत आ जाए फिर क्या सवाल पैदा होता है, हरगिज़ उनके करीब नहीं आना खा वो कोई दूसरी बातें ही कर रहे हों। वमा अल्लज़ीन यत्तकून मिन हिसाबिहिम मिन शैइन वलाकिन ज़िक्रा लअल्लहुम यत्तकून, उनका हिसाब अल्लाह पर है, मुत्तकियों को उनको छोड़ देना चाहिए और अपने हिसाब की फ़िक्र करनी चाहिए। फिर फरमाया वलाकिन ज़िक्रा लअल्लहुम यत्तकून, ये नसीहत है, बहुत बड़ी नसीहत है, ताकि लोग तक़वा अख्तियार करें, वरना आहिस्ता आहिस्ता अच्छे लोग भी जब बेग़ैरती का नमूना दिखाएँ तो रफ्ता रफ्ता गंदे लोग बन जाया करते हैं, कभी भी एक मुकाम पे फिर नहीं ठहरते, एक दो दफ़ा बातें सुनी मजाक सुने बर्दाश्त कर लिया, कभी हंसी भी आ गई और फिर चस्का पड़ गया, ये हो ही नहीं सकता कि ये लोग फिर उनमें शामिल ना हो जाएं। अब पहला मसला तो यही है, गैरत और हमीयत का फुकदान है, तो जो शख्स गवारा करता है ऐसे लोगों को जो बेहयाई की बातों का अड्डा बनाए हुए हैं, उनमें जाने में उसकी कोई हमीयत कोई गैरत माने नहीं होती, तो ये लाजमन ऐसे लोग ज़ाहिर बात है फितरतन यही बात ज़ाहिर होती है कि उनके दिल में कुछ और है, कोई बेहयाई का मरकज़ है, कोई बेगैरती का मरकज़ है, वरना नामुमकिन है कि वहाँ जाके चस्के लें जहाँ फप्तियाँ उड़ाई जा रही हों खुदा और खुदा के प्यारों पर, वहाँ जाके बैठने का सवाल कैसे उठ सकता है सिवाय इसके कि अपने नफ्स में अपने दिल में बेहयाई और बेगैरती के कोई मरकज़ मौजूद है, उसे तुम बज़ाहिर छुपा रहे हो, लेकिन जाते हो तो इसी मकसद के लिए जाते हो कि ऐसी बातें सुनो।
लेकिन ऐसे लोगों के लिए एक कसौटी है, उसे इस्तेमाल कर लें तो उनको अपनी बेगैरती और बेहयाई का साफ इल्म हो जाएगा। अगर किसी शख्स के माँ बाप के खिलाफ कोई बेहयाई और बदकलामी की बातें करता है और मुंह फट है, बकवास करता है उसकी माँ या उसके बाप पर, क्या वो सोच सकता है कि वो बार बार वहाँ जाए और देखे कि अब कोई और बातें तो नहीं कर रहा, मेरे माँ बाप के खिलाफ तो बकवास करता ही है मगर शायद अब ना कर रहा हो। इंसानी फितरत के खिलाफ है, ये हो ही नहीं सकता। तो ये सारे मुनाफिकीन इस हवाले से अपने आप को पहचान सकते हैं, अपने माँ बाप पर तो ये गैरत, अपने बाप माँ बाप के लिए तो ये गैरत, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम और आपके दीन के लिए वो गैरत, ये मुनाफ़त है। इसलिए किसी शख्स से ये बात लुकी छुपी रह नहीं सकती, ढकी छुपी रह नहीं सकती। ज़रूर वो अपने नफ्स को पहचान सकता है अगर इसी सूरत को अपने माँ बाप के मामले पर चस्पा करके देखे। जहाँ तक मैं समझता हूँ, ये तो बहुत दूर की बात है, मोमिनों को तो चाहिए कि लगव मजाक की मजलिस को भी पसंद न करें, ख्वाह वो खुदा और रसूल के ख़िलाफ़ ना भी हो, अल्लाह के सादा पाक बंदों के मुतलिक हो, उनके अंदर कोई कमज़ोरियाँ हों और कोई शख्स अपनी बड़ाई की खातिर उनकी कमज़ोरियाँ दिखा दिखा कर उस पर लतीफ़े घड़ रहा हो, ऐसे लोग होते हैं। बज़ाहिर दीन के ख़िलाफ़ नहीं कहते मगर मेरे दिल में तो उनके ख़िलाफ़ ऐसी मुनाफरत पैदा होती है कि सिवाय इसके कि मजबूरन उनको सलाम अलैक कहना पड़े, हमारी मजलिस में आ जाते हैं, उनको निकाला नहीं जा सकता, मगर हम उनकी मजलिस, मैं कभी ऐसे लोगों की मजलिस में ना जा के बैठूँ। बस जाके बैठने वाला मसला जहाँ तक है, वो तो इनसे इनकी मजलिस को भी मैं पसंद नहीं करता। कई दफ़ा मैं अपने बच्चों को नसीहत की है कि ऐसे आने वाले अगर तुम्हारे घर जाके ऐसा अड्डा लगाएं तो तुम्हारी गैरत का तकाजा है या शराफत का हया का तकाजा है कि कह दो कि हमारे घर ऐसी बातें ना करें। अगर जो हम आपके यहाँ नहीं गए, इस हद तक तो हमने अपना अपनी ज़िम्मेदारी अदा की, मगर आप यहाँ ऐसी बातें ना करें, हमें पसंद नहीं है। फिर मिलना जुलना बेशक रखें, ये वो लोग हैं जिनसे मिलना जुलना मुमकिन है मगर बात शरायत के साथ। हत्ता ये खुदूफी हदीस गैरे में ये मज़मून फिर होगा कि सिवाय इसके कि और बातें शुरू कर दें। अब मैं इस ताल्लुक़ में आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाद इरशादात आपके सामने रखता हूँ, जो ख़ुद अपना मज़मून खोल रहे हैं, बिल्कुल ज़ाहिर बाहर हैं। मिशकातुल मसाबी में किताबुल आदाब में एक हदीस दर्ज है जो अबी मूसा से है। अबू मूसा रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नेक और बुरे हमनशीन की मिसाल कस्तूरी रखने वाले और धोंकनी चलाने वाले की है। नेक और बुरे हमनशीन की मिसाल कस्तूरी रखने वाले और धोंकनी चलाने वाले की है। कस्तूरी रखने वाला या तो तुझे कुछ देगा या तो उससे कुछ खरीद लेगा। अब या तो उससे कुछ देगा, तुझे कुछ देगा या उससे तू खरीद लेगा। ये ऐसी मज़ेदार बात है कि उस ज़माने की तिजारत में भी ये इतलाक पाती थी और आजकल भी पाती है। बहुत सी खुशबुओं की दुकानें हैं जहाँ हम जाते हैं तो कोई खड़ा हुआ वहाँ थोड़ी सी खुशबू आपके ऊपर फैला देता, वो खुशबू जो आपके ऊपर डालता है ये बताने की खातिर कि हमारे पास ऐसी अच्छी खुशबुएं हैं, पसंद हो तो ये ले लो। तो ये अजीब बात है, ये इंसानी फितरत है जो नहीं बदलती। खुशबू वाला फैलाता है, बदबू वाला नहीं फैलाता। बदबू वाला तो उसको छुपाता है अगर वो नेक फितरत है, वो पसंद नहीं करता कि उससे बदबू आ रही हो तो कोई उसके करीब आ जाए।
बस आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसी प्यारी बात कही है जो हमेशा के से इंसानी फितरत से ताल्लुक रखने वाली है। कस्तूरी रखने वाला या तो तुझे कुछ देगा या तू उसे कुछ खरीद लेगा, कोई बहुत ही कंजूस हो तो कुछ भी नहीं देता मगर उससे लोग खरीदते तो हैं ना, या फिर कम से कम तुझे उम्दा खुशबू तो आएगी, ये तो होगा कि तुम्हें कुछ देर के लिए मज़ा आ जाए खुशबू का, और हो सकता है कपड़ों में भी रस बस जाए, लेकिन धोखनी चलाने वाला या तेरे कपड़े जलाएगा, जो आग को तेज कर रहा है धोखनी चला के, या वो तेरे कपड़ों को जलाएगा या फिर तू उससे बदबू ही पाएगा, क्योंकि धुआं फैल रहा है, मुंह गंदा हो रहा है, जिस्म काला हो रहा है और उसकी बदबू भी उठती है बड़ी सख्त। तो फरमाया ऐसे लोगों से परहेज कर, जो इस किस्म की बातें करते हैं वो गंदे लोग हैं, उनके पास जाकर तुझे कभी भी फ़ायदा नसीब नहीं हो सकता, लेकिन जो नेक लोग हैं उनके पास जाओ तो तुम्हें ज़रूर फ़ायदा पहुँचेगा। इस हदीस की रोशनी में उस आयत का वो तर्जमा जो मारूफ है वो किया ही नहीं जा सकता। कतियत के साथ आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि बुरे लोगों की सोबत का तसव्वुर भी ना करो, जाओ ही ना वहाँ, तुम्हें ज़रूर नुकसान पहुँचेगा। एक दूसरी हदीस में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि तिर्मिज़ी बाबू ज़ुहद से ली गई है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आदमी अपने दोस्त के ज़ेर असर होता है, बस तुम में से हर एक ख्याल रखे कि किसे दोस्त बना रहा है। कितनी सादा सी बात और कितनी अहम है, एक इंसान अपने दोस्तों से पहचाना जाता है। अगर उसका बेहुदा लोगों की मजलिस में आना जाना है तो खा लाख बहाना बनाए कि मेरे होते हुए उसने ऐसी बात नहीं की, मगर ये नफ्स का बहाना है। ऐसे शख्स की मजलिस किसी को पसंद ही नहीं आनी चाहिए, अगर वो जाता है तो उधर तराशी है उसकी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सच्ची है कि तुम जब दोस्त बनाओ तो गौर करके देखो, अच्छा दोस्त बनाओ जिसके मतलब कभी भी बदी की कोई शिकायत ना हो। उर्फ आम में साफ पहचाने जाते हैं अच्छे लोग, जो अच्छा इंसान हो अच्छे लोगों की मजलिस पसंद करता है, जो बुरा और यावागो हो वो बुरे और यावागो लोगों की मजलिस को पसंद करता है। तो इस तरह अपनी मजालिस का इंतखाब करें, अगर आप पाक लोगों की सोबत में बैठेंगे, अच्छे लोगों की बातें पसंद आएंगी, तो आपके लिए खुशखबरी है कि अल्लाह ताला इस सूरत में आपको अपना कुर्ब अता करेगा और आपकी जो सुलूक की राहें हैं वो आसान फरमा लेगा। और अगर इसके बरक्स नमूना दिखाना है तो फिर जो लोग दिखा चुके हैं उनको तो हमने मज़ीद नहुस्तों का शिकार ही होते देखा है। शुरू में वो उनकी मुनाफ़त ने पर्दे डाले रखे, आखिर उनके चेहरे बेनकाब हो गए और अल्लाह ताला कभी भी उनको छोड़ता नहीं फिर। इसलिए एक नसीहत है, जिन लोगों पर भी इतलाक पाती है उनको सोचना और समझना चाहिए। हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का रद्द अमल आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक बेहुदा सराई बकवास करने वालों के मुतल्लिक क्या था, ये आपके अल्फाज में सुनाता हूँ आपको। फरमाते हैं, इसका ये तर्जमा है, ईसाई मिशनरियों ने हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ बेशुमार बहतान गढ़े हैं और अपने इस दज्ल के ज़रिए एक खलके कसीर को गुमराह करके रख दिया है। मेरे दिल को किसी चीज़ ने कभी इतना दुख नहीं दिया, कभी इतना दुख नहीं पहुंचाया, जितना कि इन लोगों के इस हंसी ठट्ठा ने पहुंचाया है जो हमारे रसूल पाक की शान में करते रहते हैं।
उनके दिल आजार तानो उनके दिल आजार तानो तश्नीन है, दिल को दुखाने वाले तानो तश्नीन है, जो हजरत खैरुल बशर की ज़ात वाला सिफात के खिलाफ करते हैं, मेरे दिल को सख्त जख्मी कर रखा है। खुदा की कसम, अगर मेरी सारी औलाद और औलाद की औलाद और मेरे सारे दोस्त और मेरे सारे मुआविन व मददगार मेरी आंखों के सामने कत्ल कर दिए जाएं और खुद मेरे हाथ और पांव काट दिए जाएं और मेरी आंख की पुतली निकाल फेंकी जाए और मैं अपनी तमाम मुरादों से महरूम कर दिया जाऊं और अपनी तमाम खुशियों और तमाम आसाइशों को खो बैठूं, तो इन सारी बातों के मुकाबले पर भी मेरे लिए यह सदमा ज़्यादा भारी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐसे नापाक हमले किए जाएं। ये बज़ाहिर एक मुबालगा लग रहा है, लेकिन अगर ये दो बातें पेश होती हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के सामने कि या ये सब कुछ हो जाएगा या तुम ये पसंद करो कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसी बकवास की जाए, इस तकाबुल की सूरत में लाजमन हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का ही रद्द अमल होना था। इसलिए कोई अहमक इसको मुबालगा ना समझे। अगर किसी को कहा जाए ये सब कुछ कर दिया जाएगा अब रसूल सल्लम के खिलाफ गुस्ताखी को कबूल करो, कि हरगिज़ नहीं करूँगा। जितने शहदा हैं उनकी शहादत के पीछे यही जज्बा कार फरमा होता है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक सहाबी जो क़ैद किया गया, उसकी गर्दन उड़ाने से पहले उससे यही सवाल किया गया था, क्या तुम पसंद नहीं करोगे कि तुम्हारी गर्दन छोड़ दी जाए और तुम्हारी जगह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गर्दन पहुँचे। उसने कहा खुदा की कसम मैं तो ये भी पसंद नहीं करूँगा कि मेरी गर्दन छोड़ दी जाए और मोहम्मद रसूलुल्लाह को मदीने की गलियों में कोई कांटा चुभ जाए। कितना अजीम शान इश्क है, कैसी दिल की सफाई और पाकीज़गी है। ये मजमून है जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम बयान फरमा रहे हैं। अगर वो सहाबी हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इश्क रखता था तो मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम जो इश्क की इंतहा को पहुँचे हुए थे, उनका तसव्वुर करें कि दिल का क्या हाल होगा। बस हरगिज़ इस तहरीर में एक अदना भी मुबालगा नहीं जो मैंने आपके सामने पढ़ के सुनाई है। ये मकाम इश्क अपनी जगह, ये गैरत अपनी जगह, लेकिन उसके बावजूद जब अपनी ज़ात के खिलाफ लोग बातें करते थे उनको बर्दाश्त करते थे, उनमें बड़ा हिल्म दिखाते थे। कई लोग वहाँ आकर सामने खुलम खुलम गालियाँ देते थे मगर अपने सहाबा को रोक दिया करते थे, कुछ नहीं कहना, और जहाँ भी जवाबी कार्रवाई की है वहाँ आप हैरान होंगे ये देख कर कि अल्लाह और रसूल के ख़िलाफ़ जब भी किसी लिखने वाले ने बदतमीज़ी की है तो उसके जवाब में आपकी सख्ती है, उसके सिवा कोई सख्ती नज़र नहीं आती। एक वाक़या हज़रत मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब अपनी किताब में लिखते हैं, जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की सीरत है, सीरत तैयबा के नाम से, उसमें एक इसी किस्म का वाक्य लिखते हैं जो बड़ा दिलचस्प है। फरमाते हैं कादियान में एक साहिब मोहम्मद अब्दुल्ला होते थे जिन्हें लोग प्रोफेसर कहकर पुकारते थे। वो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे लेकिन बहुत मुखलिस थे और छोटी उम्र के बच्चों को मुख्तलिफ किस्म के नज़ारों की तस्वीरें दिखाकर पेट पाला करते थे। सराइस होती है ना जिस तरह दिखाने वाली, जो जगह जगह अड्डा बनाया, बच्चे आए उन्होंने स्लाइड देखी, आना दो आना जो उस ज़माने में पैसा दो पैसे थे वो दे दिए, तो यही उनका गुजारा था। मगर जोश और गुस्से में बाज़ औक़ात तवाज़ुन खो बैठते थे। उनकी तबीयत ऐसी थी, इतना जोश आता था, इतना गुस्सा आता था अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ बात पर कि फिर बर्दाश्त नामुमकिन हो जाती थी।
एक दफ़ा हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम की मजलिस में किसी ने बयान किया कि फलां मुखालिफ ने हुजूर के मुतल्लिक फलां जगह बड़ी सख्त ज़ुबानी से काम लिया। उसकी तफसील बयान करने की ज़रूरत नहीं, ना हज़रत मियां बशीर अहमद साहब ने इसको यहाँ बयान फरमाया है, मगर दूसरी जगह जो तफासिल मिलती हैं उनमें बहुत ही गंदी बातें की गई हैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम के मुतल्लिक, और वहाँ भी जो सहाबा थे वो बर्दाश्त नहीं कर सके और जवाब में बाज़ दफ़ा वही गंदी बात इस्तेमाल की और हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम ने उसको नापसंद फरमाया। हरगिज़ तुम्हारे लिए ज़ेबा नहीं था कि तुम इस कलाम को अपने मुँह से निकालते। तो यही साहब हैं अब्दुल्ला साहब जिनके ज़िक्र मैं कर रहा हूँ अब, कि एक दफ़ा किसी ने ये बयान किया कि बड़ी सख्त ज़ुबान की है और गालियाँ दी हैं। प्रोफेसर साहब को इतना गुस्सा आया कि खड़े होकर कहा, अगर मैं होता तो उसका सर फोड़ देता। तुम जो बातें बयान कर रहे हो तुम्हें शर्म नहीं आई, तुमने कुछ नहीं किया उसका, मैं होता तो उसका सर फोड़ देता। इस पे हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम ने साख्ता फरमाया, नहीं नहीं ऐसा नहीं चाहिए, हमारी तालीम सब्र और नरमी की है। अब देख लिया कितनी गंदी बातें जिनको कलम बर्दाश्त नहीं कर सकता कि लिखे और ज़ुबान पसंद नहीं करती कि उसके उनका कोई हरफ ज़ुबान अपनी ज़ुबान किलों की ज़ुबान पर आने दे। फरमाया हमारी तालीम सब्र और नरमी की है, ऐसा नहीं करना चाहिए। अब प्रोफेसर साहब मुखलिस भी थे और आपे से बाहर होने के भी आदी थे, इस मौके पर उनको बड़ा जोश आया, गुस्से में आपे से बाहर हो गए और जोश के साथ बोले, वाह साहिब वाह, ये क्या बात है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम को अब जो जोश में कह रहे हैं, वाह साहिब वाह, ये क्या बात है, आपके पीर को कोई शख्स बुरा भला कहे तो आप फौरन मुबाहला के जरिए उसे जहन्नम तक पहुंचाने पर क्यों तैयार हो जाते हैं, मगर हमें ये फरमाते हैं कि कोई शख्स आपको हमारे सामने गाली दे तो हम सब्र करें। क्या बात, कैसी उम्दा मिसाल है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम अपने लिए हरगिज़ पसंद नहीं फरमाते थे, मगर आपके ग़ुलामों ने आपको देखा हुआ था कि अपने आका के बारे में आपका क्या सलूक था, बस वो तो आपको अपना आका ही समझते थे और जानते थे और ईमान रखते थे, इसलिए हरगिज़ पसंद नहीं करते थे कि आपके ख़िलाफ़ कोई किसी किस्म की बुरदा सलाई की जाए। लेकिन इसके बावजूद सब्र की तालीम और हिल्म की तालीम अपनी जगह है। ये एक ऐसे शख्स की मिसाल है जिसको हिल्म का खुल्क नसीब नहीं था इतना। मैं जो ये बातें बयान कर रहा हूँ तो जमात को ये समझाने के लिए कि हमारा वास्ता दुनिया में हर किस्म के गंदे लोगों से पड़ता है। पाकिस्तान से आए दिन ऐसी खबरें मिलती रहती हैं कि किसी जगह किसी ने बहुत बदकलामी से काम लिया, इतनी बदकलामी की है कि दिल बर्दाश्त नहीं कर सकता। अगर कोई ये मिसालें दे दे और कहे कि हमने भी तो इस मौके पर इसी तरह किया है कि आपे से बाहर हो गए, तो ये दुरुस्त नहीं है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम ने कभी भी रसूलुल्लाह के दुश्मनों पर हाथ नहीं उठाया, कभी बदकलामी करने वालों के खिलाफ जो जवाबी कार्रवाई की है वो उसी हद तक रखी है जिस हद तक उसकी बदकलामी का तकाजा था, और हत्तल मकदूर बदकलामी से परहेज़ किया है, मगर कहीं कहीं जोश में ऐसे कलमे निकल गए हैं जिसे आज तक मुल्ला लोग उछाले फिरते हैं। यानी हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम ने तो वो चंद कलमात उस वक्त कहे जबकि एक शख्स ने बे इंतहा बदतमीज़ी बेहयाई और गंद उछालने से काम लिया है, आपको अगर उसकी मिसालें दी जाएं तो आपका दिल फट जाएगा काम से। ये सारी बातें आप सुनते थे, मगर एक वाक़या आप नहीं बता सकते कि आपने उनके जवाब में किसी को पत्थर मारा हो, किसी के ऊपर कोई हमला कर दिया हो,
और ये बाबा फिलासफर जो थे ये अब्दुल्ला साहिब, आप इनके मुरीद नहीं हैं, आप मसीह अलैहिस्सलाम के मुरीद हैं। उनका एक रंग था अपनी गैरत के इजहार का, वो कल दिखाया उन्होंने, मगर जमात को सबक मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के अमल से लेना चाहिए। अमल ये है कि ऐसे लोगों की मजलिस में कभी भी नहीं आप बैठे, कभी ऐसे लोगों की सोबत को इख्तियार नहीं फरमाया, और यही कुरानी तालीम है। बस कुरानी तालीम जो आपके सामने रखी है वो ये नहीं है कि जब ऐसे लोग बेहुदा सवाई करें तो पत्थर उठाओ और उनके सर फाड़ दो। फरमाया कि उठ जाया करो, फिर दोबारा उनके पास जाने का तसव्वुर भी ना करो। बस आपको ये तालीम है कि ऐसे लोगों से कतअ ताल्लुकी मुस्तकिल रखें, और कभी सोचे भी ना कि आप इन बदबख्तों की मुसीबत में बैठ सकते हैं। लेकिन अमलन जबर से काम नहीं लेना, अमलन कोई ऐसी हरकत सरजद ना हो जो कुरान करीम की इस आयत उसवे हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसवे मसीह मौऊद अलैहि सलाम के मुखालिफ हो। अब जो मुझे फिक्र रहती है वो ये है कि पाकिस्तान में बहुत ही बदगोई की जाती है। आए दिन मुझे ख़तों में बाद इशारे मिलते हैं कि इस किस्म की बकवास कर रहे हैं लोग। अब मुसीबत यह है कि उनके पास तो जाता कोई नहीं, लेकिन वो घरों पर दीवारों पर गंदगी लिखते रहते हैं, और ये मौलवियों का जो शेवा है ये सारी दुनिया में फैला हुआ है। अब अंदाज़ा करें कि कहाँ तक ये लोग पहुँचे हैं। ब्राज़ील में टॉयलेट्स के ऊपर इश्तहार लगे हुए हैं जगह जगह इन्हीं खबीस मौलवियों के, कि नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का अंजाम यहाँ हुआ था। अब इसकी तफ़सील जवाब का तो ये मौका नहीं, मगर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारा जिन बदबख्तों से राबता है ये तो दूसरे तमाम बदबख्तों और देरियों से आगे बढ़ चुके हैं। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक शख्स लेख राम था, जिसका आगे जिक्र आएगा, उसने और उसके साथी आर्यों ने बहुत बकवास की है रसूल सल्लम के ख़िलाफ़, मगर इस हद तक नहीं गए जिस हद तक हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के दुश्मन गए, और अभी तक इस पर कायम है, और यही सिलसिला इनका जारी है। पाकिस्तान में अहमदी घरों की दीवारें बदबू से यानी गंदगी से काली की गई हैं, और उनके सब्र की आजमाइश है। उन लोगों को मैं समझा रहा हूँ कि आप लोग अगरचे दुरुस्त है कि वहाँ तक नहीं पहुँचते, वो आप तक पहुँचते हैं, कोई चारा नहीं है, कोई मफर नहीं है, मगर इस किस्म की बेहयाइयाँ और ज़्यादतियाँ खा वो लोग आप तक आके करें तभी आपको बर्दाश्त करनी होगी। और ये बर्दाश्त जो है ये मज़हबी गैरत के ख़िलाफ़ नहीं है, ये बर्दाश्त मज़हबी गैरत के ऐन मुताबिक है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर अम्बिया पर इसी किस्म की बहतान तराशियाँ की गईं और उनके घरों तक पहुँच के की गईं। यानी ऐसे दुश्मन थे जो रसूल सल्लम के घर जाकर सख्त बेहुदा बातें करते थे। तो इसलिए आप रसूल सल्लम से अफजल नहीं हैं, आप रसूल सल्लम के अदना तरीन ग़ुलाम हैं। आपके घरों तक पहुंचकर अगर कोई ऐसी बेहयाई की बातें करता है तो लाजमन आपको बर्दाश्त करनी होगी, और अल्लाह से गिरियादारी करें। इन्नी अश्कु बस्सी व हुज़ूनी इलल्लाह, वो मिसाल पकड़ें कि मैं तो अपना गम अपना दुख सिर्फ अल्लाह के हुज़ूर पेश करता हूँ, और इस बात में आपकी फलाह है, क्योंकि कुरान करीम इस बात का ज़ामिन है कि इस किस्म की इज़हार रसानी में से हर दुख के जवाब में अल्लाह ताला आपके दर्जे बढ़ाएगा। बस मैं आपको ऐसे सब्र की तलकीन नहीं कर रहा जिसका नतीजा कुछ ना हो, सिर्फ दुख ही दुख हो, बल्कि ऐसे सब्र को जो खुदा कबूल फरमा ले, बहुत मीठे फल लगते हैं। उस सब्र को कोई मीठा फल नहीं लगता जो मजबूरी और बेख्तियारी का नाम है। लेकिन जहां आप सर फोड़ सकते हो और ना फोड़ें, वो सब्र है जो लिल्ला हुआ करता है, और अल्लाह ताला ज़रूर इसकी बेहतरीन जज़ा देता है। ये हो ही नहीं सकता
कि खुदा की खातिर सब्र करने वालों को अल्लाह ताला जज़ा ना दे। बस पाकिस्तान हो या दूसरे ऐसे लोग ऐसे ममालिक, उन सब में एमडीओं को इस बात में एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि अगर उन्होंने एक जगह अपना रद्दअमल दिखा दिया तो इसी का मौलवी इंतज़ार कर रहा है। वो चाहते हैं कि कहीं अहमदी मजबूर हो के बेख्तियार हो के किसी का सर फोड़े तो हम सारे पाकिस्तान में या दूसरे ममालिक में इनके सर फोड़ते फिरें कि इन्होंने हमारा एक सर फोड़ा था इसलिए हम इनके हज़ार सर फोड़ेंगे। और इस बात को कोई हुकूमत नहीं देखेगी कि बेहयाई किसने की थी, बदतमीजी किसने की थी, कौन है जिसने मजबूर कर दिया था आपको। ना कोई अदालत देखेगी, ना हुकूमत का कोई कारिंदा देखेगा। एक दफ़ा आप करें तो जवाबी कार्रवाई ज़रूर होगी। तो अब देखें हिकमत और अकल का तकाजा क्या है। क्या एक शख्स का सर फोड़ने की खातिर आप तमाम अहमदियों पर जुल्म होता देखेंगे तो क्या इस जुल्म में आप शरीक नहीं हो जाएंगे? आपकी वजह से अगर किसी मासूम का दुख को दुख दिया गया, किसी का घर जलाया गया, तो आपका ज़मीर आपको क्या कहेगा? इसलिए ये तो बर्दाश्त ऐसी है जो करनी ही करनी है, इसके सिवा चारा कोई नहीं। और यकीन रखना है कि अल्लाह ताला इस बर्दाश्त के नतीजे में हमारे दर्जात बुलंद फरमाएगा और ये सब्र रायगान ही जाएगा। सब्र तो उनका भी रायगान ही जाता जो खुदा की खातिर नहीं वैसे सब्र करते हैं। दुनिया की खातिर बाज़ लोग अपनी कौमों की खातिर सब्र करते हैं और तारीख़ आलम गवाह है कि उनका सब्र भी ज़ाया नहीं जाया करता। सब्र के अंदर एक सिफ्त है जो जीतने वाली सिफ्त है, गालिब आने वाली सिफ्त है। बस सब्र को किसी पहलू से आप देखें, ये तमाम का तमाम खैर है। वो ज़माना जिसके मुतल्लिक़ खुदा ताला ने कसम खाई है, ज़माने ही की कसम खाई है कि घाटा खाने वाला है, इलाज सब्र। बस सारी दुनिया में सारा इंसान घाटे खा रहा है लेकिन सब्र वाले घाटा नहीं खाएंगे। सब्र हो और हक के साथ हो तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि ये सब्र रायगां जाएगा और अल्लाह के नज़दीक इसकी कीमत नहीं पड़ेगी। बस आप अपने सब्र की कीमत वसूल करें और वही सब्र है जो ऐसे ममालिक में इनकलाब बरपा करने का काम देगा। अब आप इनसे लड़ लें, किसी का सिर फाड़ दें, हरगिज़ कोई रूहानी इनकलाब नहीं आएगा। लेकिन आप सब्र करें तो खुदा इस बात का गवाह है कि इसके नतीजे में रूहानी इनकलाब ज़रूर बरपा होगा। अब ये आयात बड़ी कसरत से मेरे सामने हैं, कुरान करीम भरा पड़ा है इन आयात से, जिनमें सब्र का फल जो लिल्ला किया जाए हमेशा कामयाबी और कामरानी हुआ करता है। और जैसा कि मैंने कुरान करीम की आयत का हवाला दिया, सारी दुनिया की काया पलट सकती है अगर खुदा के कुछ सब्र करने वाले बंदे हक पर कायम हों और सब्र करें और सब्र की तरकीन करें। लेकिन इस बात को छोड़कर, यानी गुस्से से जवाब इस तरह देना कि खुद इंसान इख्तियार छोड़ दे अपने ऊपर, या पत्थर मारे किसी पर, किसी को दुख पहुंचाए, चढ़ दौड़े कि अच्छा ये शख्स है वो जो बदतमीजी किया करता था, मैं इसको मार के छोड़ूंगा, ये बातें दुरुस्त नहीं। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की गैरत का ये वाक़या पंडित लेखराम के मुतालिक मैं आपको सुनाता हूँ। इससे आपको मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का अपना मसलक खूब अच्छी तरह मालूम हो जाएगा। एक दफ़ा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फिरोज़पुर से कादियान को आ रहे थे। उन अय्याम में हज़रत मीर नासिर नवाब साहेब मरहूम फिरोज़पुर में मुक़ीम थे और इस तकरीब पर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम वहाँ गए हुए थे। हज़रत मीर नासिर नवाब साहब की बेटी थी हज़रत उम्मुल मोमिनीन, तो ये जो हकूक हैं आपस में ख़ानदानी ताल्लुकात के, इनकी खातिर उनके फिरोज़पुर तैनात होने और एक अच्छा घर मिलने पर मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम उनके यहाँ गए हुए थे। खाकसार इरफानी साहब की ये रवायत है, खाकसार इरफानी को जो उन अय्याम में महकमे नहर में उम्मीदवार ज़िलादारी था और रखा वाला में
हाफिज़ मोहम्मद यूसुफ ज़िलादार के साथ रहकर काम सीखता था। ये ब्रैकेट में उन्होंने बताया हुआ है कि मैं उन दिनों में क्या किया करता था। ये तो जायद बात है, असल यह है खाकसार इरफानी को भी फिरोजपुर जाने की सआदत नसीब हुई। अब जब वहां से वापस आए तो मैं रायविंड तक साथ गया। वहां आपने अजलाह करम फरमाया कि तुम मुलाजिम तो हो ही नहीं, चलो लाहौर तक चलो, तुमने कौन सा जल्दी लौटने किसी काम के लिए। असर की नमाज का वक्त था, आप नमाज पढ़ने के लिए तैयार हुए। उस वक्त वहाँ एक चबूतरा बना हुआ करता था, मगर आजकल वहाँ एक प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म है। मैं प्लेटफॉर्म की तरफ गया तो पंडित लेख राम, जिसको आर्या मुसाफिर कहा करते थे ये आर्य लोग, पंडित लेख राम आर्या मुसाफिर, जो उन अयाम में पंडित दयानंद साहब की लाइफ लिखने के काम में मसरूफ था, उनकी उनकी हयात के मुतालिक बायोग्राफी लिख रहा था। जलंधर जाने को था क्योंकि वो गालिबन वहाँ ही काम करता था। मुझसे उसने पूछा कि कहाँ से आए हो। मैंने हज़रत अब्दुस की तशरीफ़ आवरी का ज़िक्र सुनाया तो खुदा जाने उसके दिल में क्या आई कि भागा हुआ वहाँ आया। हज़रत अब्दुस वजू कर रहे थे, मैं इस नज़ारे को अब भी गोया देख रहा हूँ। उसने हाथ जोड़कर आर्यों की तरह पर हज़रत अब्दुस को सलाम कहा, मगर हज़रत ने यूं ही आँख उठाकर सरसरी तौर पर देखा और वजू करने में मसरूफ़ रहे। उससे समझा कि शायद सुना नहीं, इसलिए उसने फिर कहा। हज़रत बदस्तूर अपने इस्तगराक में रहे, वो कुछ देर ठहर कर चला गया। किसी ने कहा कि लेख राम सलाम करता था। लोग इतने मरूफ हो जाते हैं ऐसी हस्तियों से। वैसे भी वो दौड़ा हुआ आया था, लोगों को ख्याल हुआ कि ये अखलाक के ख़िलाफ़ है गोया कि उसकी बात का जवाब न देना। तो उसने किसी ने कहा कि लेख राम सलाम करता था। फरमाया उसने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तोहिन की है, मेरे ईमान के ख़िलाफ़ है कि मैं उसका सलाम लूँ। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात पर तो हमले करता है और मुझको सलाम करने आया। अब आप अपने गिर्दो पेश नज़र डाल के देख लें, बाज़ ऐसे बेगैरत लोग हैं कि उनको कोई बेहया रसूल सल्लम हमला करने वाला, दीन पर हमले करने वाला, खुलफा की गुस्ताखी करने वाला, दीन इस्लाम और तमाम मजाहिब के ख़िलाफ़ बदगोश इज़्ज़त से चौधरी साहेब या सलाम कह दे, किसी मौजूद नाम से ख़िताब कर ले, तो वो समझते हैं हमारी अखलाकी ज़िम्मेदारी है कि हम इसके सामने झुक जाएं। मसीह अलैहिस्सलाम का ये उसवा है, अपना फ़ैसला खुद कर लें कि वो किस शुमार में आएंगे। मुझको सलाम करना है, लानत हो ऐसे सलाम पर जो खुदा और उसके रसूल और दीन के बुज़ुर्गों के ख़िलाफ़ बकवास करने वाले का सलाम हो। इस सलाम को तो लानत के साथ लगाना चाहिए। हरगिज़ इस सलाम पर खुश होना और अपने अपने फ़ख्र करना कि फलां साहब ने हमें इज़्ज़त से याद किया है, ये हमाकत की हद है, धोखाबाजी है, झूठ है, और अपने नफ्स की अना में पढ़कर आप अपने दीन खो देंगे। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मुजरिम वो है जो अपनी ज़िंदगी में खुदा ताला से अपना ताल्लुक़ ख़त्म कर ले। मुजरिम वो है जो अपनी ज़िंदगी में खुदा ताला से अपना ताल्लुक़ काट लेवे। उसको तो हुक्म था कि वो खुदा ताला के लिए हो जाता और सादिकों के साथ हो जाता, मगर हवा व हवस का बंदा बनकर रहा और शरीरों और दुश्मनान खुदा और रसूल से मुआफ़त करता रहा। जो शख्स भी शरीरों की मजलिस को कबूल करता है और अच्छों से अलग रहता है, उसके मुताबिक मसीह अलैहिस्सलाम का ये इरशाद है कि ज़िंदगी में चाहिए था कि वो ताल्लुक़ काट ले, मरने के बाद फिर वक्त गुजर जाएगा, फिर
इनका ताल्लुक खुदा से जो इस दुनिया में काटा गया हमेशा काटा गया, हमेशा के लिए काटा गया, और आखिरत में ये ताल्लुक जुड़ नहीं सकता। फिर फरमाते हैं जो खुदा ताला के लिए हो जाता है खुदा ताला उसका हो जाता है। खुदा ताला अपनी तरफ आने वाले की सही और कोशिश को ज़ाया नहीं करता। ये मुमकिन है कि ज़मींदार अपना खेत ज़ाया कर ले, नौकर मौकूफ़ होकर नुकसान पहुंचा दे, इम्तिहान देने वाला कामयाब ना हो, मगर खुदा की तरफ सही करने वाला कभी भी नाकाम नहीं रहता। उसका सच्चा वादा है कि वल्लदीना जाहदु फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, कि वो लोग जो हमारे रास्तों पर चलते हैं ये वही लोग हैं जो गैरों से ताल्लुक़ काट लेते हैं खुदा की खातिर, तो इनका सफ़र खुदा की तरफ ज़रूर शुरू हो जाता है। यही मैंने शुरू में आपको बताया था कि अगर आप चाहते हैं कि खुदा की तरफ आपका सफ़र आसान हो तो खुदा की खातिर बाज़ लोगों से ताल्लुक़ काटें, और जब खुदा की खातिर बाज़ लोगों से ताल्लुक़ काटेंगे तो अल्लाह आपसे बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ रखेगा। ये हो ही नहीं सकता कि किसी की खातिर किसी को छोड़ा जाए और वो भी मुँह ना लगाए। अपने दुनिया के रोज़मर्रा के दस्तूर में आप जानते हैं ये एक ऐसी फितरी हकीकत है जिसको तब्दील किया ही नहीं जा सकता। कोई शख्स भी आपकी खातिर किसी से मुखालफत लेता है आप लाजमन उसको गले लगाएंगे और प्यार करेंगे। तो अल्लाह के मुतालिक सोचें कि अल्लाह जो सबसे ज़्यादा शुक्र अदा करने वाला है, इन मानों में शुक्र अदा करने वाला है, उसने अपने शुक्र के भी रंग रखे हैं। कोई अल्लाह ताला को शुक्र में भी शिकस्त नहीं दे सकता। जब वो शुक्रिया अदा करता है तो कमाल कर देता है। फरमाया वल्लज़ीन जाहदु फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, खुदा ताला की राहों की तलाश में जो या हो, जो या हुआ वो आखिर मंजिल मकसूद पर पहुंचा। दुनियावी इम्तिहानों के लिए तैयारियां करने वाले और रातों को दिन बना देने वाले तालिबिल्मों की मेहनत और हालत को हम देखकर रहम खा सकते हैं। कई लोग हैं बेचारे सारी सारी रात जागते हैं और कुछ भी नहीं बनता, हर दफ़ा इम्तिहान फेल हो जाते हैं। ऐसे लोग कसरत से मेरे पास आते हैं या ख़त लिखते हैं, उन बेचारों को समझ नहीं आती कि हुआ कि करें क्या, इम्तिहान में जाते ही दिमाग माऊफ हो जाता है, अच्छा भला पढ़ा हुआ पढ़ा लिखा भी भूल जाता है। उनकी हालत को देखकर हम रहम कर सकते हैं। तो क्या अल्लाह ताला जिसका रहम और फजल बेहद और बेअंत है अपनी तरफ आने वाले को ज़ाया कर देगा? हम तो एक इम्तिहान के तालिब इल्म पर भी रहम करते हैं जिसकी मेहनत ज़ाया जा रही है, मगर जो खुदा की तरफ ज़ोर मार रहा हो उसका ये इम्तिहान है, उसका ये निसाब है। वो खुदा ताला की तरफ ज़ोर मार रहा हो तो हम लोग तो किसी गैर तालिब इल्म पर रहम करें और वो उस पर रहम ना करें जो खुदा ताला की तरफ जद्दोजहद कर रहा हो और कोशिश कर रहा हो। हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं। अल्लाह ताला किसी की मेहनत को ज़ाया नहीं करता। इन्नल्लाह ला युदीउ अजरल मुहसिनीन, अल्लाह ताला एहसान करने वालों के अजर को ज़ाया नहीं किया करता। फिर फरमाता है मन यामल मिथकाल ज़र्रतिन खैरन यरा, कि जो शख्स एक ज़र्रा बराबर भी नेकी करे उसको अल्लाह ताला देखता है, यानी उसको इन मानों में देखता है कि लाजमन उसको बेअजर नहीं रहने देता। एक ज़र्रा नेकी का अजर भी बाज़ दफ़ा पहाड़ के बराबर हो जाता है। बस मुहावरे में तो है कि राई का पहाड़ बना दिया। इंसान यही काम किया करता है वबाल गामीजी में। एक ही ज़ात है, वो अल्लाह की ज़ात है जो राई के भी पहाड़ बना दिया करता है। चुनांचे ऐसे कसरत से वाक़यात मिलते हैं कि एक इंसान ने उम्र भर बदियों में ज़ाया कर दी, पर एक दिन एक छोटी सी नेकी करने की ऐसी तौफीक मिली जो सिर्फ़ अल्लाह के लिए थी।
और उसके बाद फिर नेकियों के पहाड़ उसके हक में जमा कर दिए गए। बस वाकईतन राई का पहाड़ बनता है, लेकिन इन मानों में बनता है, बंदों की झूठ, बंदों के झूठ और मुबालगामेजी से पहाड़ बने भी तो बेमानी और बेहकीकत हुआ करता है। हम देखते हैं कि हर साल हजारहा तालिब इल्म सालहा साल की मेहनत और मुशक्कत उम्र पानी फिरता हुआ देख कर रोते रह जाते हैं। ये बिल्कुल दुरुस्त है, हजारहा तालिब इल्म है, अब तो लाखों लाखों लाख होंगे और खुदकुशियां कर लेते हैं। मेरे इल्म में भी हैं ऐसे लोग, ऐसे तालिब इल्म जो जिन्होंने खुदकुशी की मैं इसलिए कामयाब नहीं हो सके। और जापान में तो आम सिलसिला है, नाकामी हुई और खुदकुशी हो गई साथ ही। मगर अल्लाह ताला का फजल अमीम ऐसा है कि वो जरा से अमल को भी ज़ाया नहीं करता। फिर किस कदर अफसोस का मुकाम है कि इंसान दुनिया में जन्नी और वहमी बातों की तरफ तो इस कदर गर्विदा होकर बेरत करता है कि आराम अपने ऊपर गोया हराम कर लेता है, और सिर्फ खुश उम्मीद पर कि शायद कामयाब हो जाए, खुश उम्मीद पर कि शायद कामयाब हो जाए, हजार हा रंज और दुख उठाता है। ताजर नफा की उम्मीद पर लाखों रुपए लगा देता है, मगर यकीन उसे भी नहीं होता कि ज़रूर नफ़ा ही होगा। मगर खुदा ताला की तरफ जाने वाले की, जिसके वादे यकीनी और हतमी हैं कि जिसकी तरफ कदम उठाने वाले की ज़रा भी मेहनत रायगा नहीं जाती, इस कदर दौड़ धूप और सरगर्मी मैं इस कदर दौड़ धूप और सरगर्मी नहीं पाता। ये लोग क्यों नहीं समझते, वो क्यों नहीं डरते कि आखिर एक दिन मरना है। ये जो मौत का तसव्वुर है उसका यकीनी होना, ये सबसे ज़्यादा आपको बुराइयों से दूर करने और नेकियों की तरफ कदम बढ़ाने में मददगार हो सकता है। अपने सैकड़ों मरते हुए देखे होंगे, या अगर किसी का दायरा महदूद है 15-20-30 ऐसे लोग तो उन्होंने ज़रूर देखे होंगे कि उनके अंदर घरों में खड़ा करते थे, अच्छी अच्छी बातें किया करते थे, उनके बुज़ुर्ग भी थे या उनके घरों में आने जाने वाले लोग थे। अब वो कहाँ गए हैं? जैसे मैं यहाँ आया हूँ जमात इंग्लिस्तान में, बगैर से बहुत बरकत पड़ी है, कसरत से लोग बाहर से आए हैं, मगर बहुत प्यारे प्यारे चेहरे हैं, बहुत नेक लोग मस्जिदों में आने जाने वाले, जमाती कामों में आगे आगे, वो सब गायब हो गए। बस मौत एक इतनी यकीनी हकीकत है कि ज़िंदगी उतनी यकीनी नहीं, क्योंकि बच्चा पैदा होते ही भी मर जाता है, यानी ज़िंदगी अभी वजूद में नहीं आई तो मर गई। लेकिन मौत पर ज़िंदगी को इन मानों में फतह नहीं कि मौत अटल है और ज़िंदगी अटल नहीं। ज़िंदगी की लाखों किस्में हैं जो पनपने से पहले ज़ाया हो जाती हैं और मौत उनको उन पर गालिब आ जाती है। बस ये मौत का जो पहलू है, इसको अगर आप पेश नज़र रखें, उस वक्त का तसव्वुर करें जब बिलाख़िर खुदा को जान देनी है, ये दुनिया छोड़ कर जाना होगा, फिर किस हसरत से आप देखेंगे अपनी तरफ हसरत के साथ देखने वालों को। वो रोएंगे, आपकी मदर के गीत बाद में गाते रहेंगे, मगर आप उस वक्त जानते होंगे कि आपकी खातिर ये कुछ भी नहीं कर सकते। इनकी तारीफ़ें बेकार जाएंगी, इनके ज़िक्र खैर, इनकी महाफिल, इनकी मजालिस, इनके चालीसवें, सब बेमानी। जिसने जाना था वो मरते वक्त जानता है कि मैं एक ऐसे कादिर और मुख्तदिर खुदा की खिदमत की तरफ जा रहा हूँ जिसको इस बात की अदना भी परवाह नहीं होगी कि मेरे पीछे लोगों ने क्या वावेले किए और कैसे कैसे नोहे पड़े। ये दुनिया के चक्कर हैं सिर्फ। फलां पीर मर गया, उसके कुल हो रहे हैं, उस पर लोग इकट्ठे हो रहे हैं, उसकी तारीफ के गुण गाए जा रहे हैं, और उनको पता ही नहीं कि जिस जगह वो हाजिर हुआ है वहाँ इन चीज़ों की एक कौड़ी की भी कदर नहीं। आखिर एक दिन मरना है, क्या वो इन नाकामियों को देखकर भी उस तजारत की फिक्र में नहीं लग सकते जहाँ खसारा का नामो निशान ही नहीं और नफ़ा यकीन ही है।
जमींदार किस कदर मेहनत से काश्तकारी करता है और कौन कह सकता है कि नतीजा ज़रूर राहत ही होगा। बस इस इक्तबास के साथ मैं आज का ये खुतबा ख़त्म करता हूँ। इसमें बहुत से पैगाम हैं जमात के नाम और उनको मज़ीद तफसील से खोलने की ज़रूरत कोई नहीं। जो कुछ मैंने कह रहा था कह दिया, अब अपना हिसाब आप खुद रखें, क्योंकि हर एक ने खुद मरना और खुदा के हुजूर हाजिर होना है। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहू व नस्तईनुहू व नस्तगफिरुहू व नूमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ اُذْكُرُوا اللَّهَ يَسْتَجِبْ لَكُمْ اُذْكُرُوا اللَّهَ يَذْكُرْكُمْ وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ